मैं बनारस से करना चाहूँगी कि वरुणा और अस्सी के मध्य में, वरुणा और अस्सी के मध्य में है ये नगरी, इसलिए कहते हैं वाराणसी महानगरी। मणिकर्णिका का ताप है, मणिकर्णिका का ताप है, माँ गंगा का शीतल अभिशाप है। काशी में विश्वनाथ खुद विराज है, काशी में विश्वनाथ खुद विराज है। बनारस नगरी है रस की, बनारस नगरी है रस की, मिठास भरे पान की, भांग वाली लस्सी की खटास की। शिव पार्वती के प्रेम का प्रतिरूप है, शिव पार्वती के प्रेम का प्रतिरूप है। यहाँ रस है आशीर्वाद का, यहाँ रस है आशीर्वाद का, मन के विश्वास का, सब बिखर के जुड़ जाने का, मन का हर भाव मिट जाने का और शिव में मिल जाने का। भक्ति के रूप में, भक्ति के रूप में तप भरे प्रेम को पाने का। यह कोई शहर नहीं, यह कोई शहर नहीं, नगरी है महादेव की, जिसे यहाँ पुकारते हैं, महाशिव को हम पुकारते हैं बोल के पार्वती पते हर हर महादेव। ऐसे मैं ज़्यादा लव पोइट्रीज लिखती हूँ, तो मैं इसके लिए कुछ लाइंस बोलना चाहूँगी कि किसी की पहचान तले, किसी की पहचान तले हम अपनी पहचान खो बैठे। गोते लगाए जो इश्क में, गोते लगाए इश्क के दरिया में हम अपना वजूद खो बैठे। रंग गए इसके वो रंगत में, रंग गए इश्क के वो रंगत में, भूल के अपना सफ़ेद पवित्र चोला, भूल के अपना सफ़ेद पवित्र चोला। ये इश्क का जो रंग है, ये इश्क का जो रंग है बड़ा खूबसूरत है, ये इश्क का जो रंग है बड़ा खूबसूरत है। दिल लुभाता है, मदहोश कर जाता है। इश्क जितना लुभाता है, इश्क जितना लुभाता है उतना रुलाता है, इश्क जितना लुभाता है उतना रुलाता है। इश्क उठाता भी है और गिराता भी है। रंग की वो रंगत में, रंगों की वो रंगत में एक काला रंग भी आता है, जो सफ़ेद चोले पे दाग सा लग जाता है। ज़माना काले रंग को दाग बताता है, ज़माना काले रंग को दाग बताता है। एक आशिक ही काले रंग को इश्क का असली प्रमाण बताता है, असली प्रमाण बताता है। मैंने ये किसी के लिए लिखा था, तब बोलना चाहूँगी, अब शेयर कर रही हूँ तो। किसी के इंतज़ार में हम पूरी रात जाग गए, किसी के इंतज़ार में हम पूरी रात जाग गए, वो बेखबर भूल गया है कोई इंतज़ार में। जिसे आंसू पोंछना था, जिसे आंसू पोंछना था, कमबख्त वही वो इन आंसुओं की वजह बन गया। तू वही है, तू वही है जिसे मैंने चाहा था या कोई बहरूप किया है। क्या तू वही है जो मेरी मुस्कान की वजह था? ज़िंदगी ने बहुत बुरा वक्त दिखाया है, ज़िंदगी ने बहुत बुरा वक्त दिखाया है, न जाने कितनी बार गिराया है। फिर भी तू वहाँ खड़ा था हर बार मुझे उठाने को, इस ज़िंदगी में वापस लाने को। फिर ऐसा क्या हुआ जो तू मुझसे रूठ गया, फिर ऐसा क्या हुआ जो तू मुझसे रूठ गया, तू मुझे भूलने पे मजबूर हुआ। तू बहता पानी है, तू बहता पानी है और मैं उस पानी की मीन, तुम ना मिलो तो तड़पूंगी ही। शायद कोई भूल मेरी होगी, शायद कोई भूल मेरी होगी जो तू तड़पता छोड़ गया। मैं हर एक सांस में, मैं हर एक सांस में तेरे आने की आस में रोज़ एक पैगाम लिखती हूँ, बस इस विश्वास में कि तू कभी जो मेरी राह आए, तू कभी जो मेरी राह आए, मेरे रूह से सिर्फ अपना नाम पाए, सिर्फ अपना नाम पाए। रिसेंटली जो कोलकाता में हुआ था, मैंने उस पर एक पोएट्री लिखी थी जिसका टाइटल है समाज की इज्जत। देवी के घर में देवी का अपमान हुआ, देवी के घर में देवी का अपमान हुआ, जननी के रूप में जन्म लेना पाप हुआ। सेवा धर्म ही मेरा अभिशाप हुआ, सफ़ेद चोले पे लाल रंग का दाग हुआ। मेरी इज्जत को आत्मदाह कह के सम्मान हुआ। समाज के कल्याण को मैंने अपना सब त्याग दिया। उसी समाज के दरिंदों ने मेरी इज्जत हवस के नाम किया।
न्यायधारकों के न्याय पे पैसों का जोर हुआ। नेता राजनेता की ताकत का शोर हुआ। फिर एक बेटी के बाप को घृणा से विभोर हुआ। बेटी क्यों जन्मी ये सोच के एक माँ की आँख में फिर लोर हुआ। तन हवस की भूख में टूट गया, मन समाज की बहस में टूट गया। न सबूत मिला न गवाह मिला, दरिंदगी ये हवानियत, फिर अपराध करने को छूट गया। ये तो बस एक कहानी है, न जाने कितनों ने ऐसी रात गुजारी है। गलत न हो के भी खुद को गलत मानी है। हवस की भूख ने बच्चे बूढ़े जवान सबको भोग लगा लिया। सवाल ये जनहित में जारी है, ये किसकी जिम्मेदारी है? न्याय प्रणाली के तारीकों में न्याय कहीं दूर छूट जाएगा। अपराध को पैसों का ताकत मिल जाएगा। समाज में दरिंदगी कुछ देर थम जाएगा, पर फिर लौट आएगा। ये समाज की बुराई है, आज सब चिल्लाएगा, पर कोई इसे नहीं मिटाएगा। चुनावी मुद्दा बन जाएगा, पर क्या कभी कोई इसे मिटा पाएगा?